क्रेज फर्स्ट लैक्टेशन विथ फीमेल काफ। अभी 10 लीटर मिल्क है इसका रेडी। पहली बार बच्चा दिया है, 12 दिन का बच्चा है, फीमेल है और 10 लीटर मिल्क रेडी है इसका। निप्पल देखिए आप, बहुत अच्छे कॉम्पैक्ट निप्पल है, स्क्वायर अडर है इसका। अभी पहली बार बच्चा दिया है, फीमेल काफ है, बहुत सुंदर।